नारद ने देखा है कि एक यंग लड़की इस जंगल में क्या करने के लिए आई है। बाबा नारद आगे बढ़े, महारानी सुनीति के पास में पहुंचे, कहने लगे, बेटी तुम इस जंगल में क्या करने के लिए आई हो? तुम्हारे मस्तक की लिलारी भी ऐसे दमकती है जैसे चंदा दमकता है। तुम्हारे साथ की सहेलियां कहां गई हैं? देखने में तुम राजा जैसी कुमारी लगती हो, इस जंगल में क्या करने के लिए आई हो? तुम्हें ना मालूम तुमने ये कपड़ा काहे को रंगी? बेटी हाँ, क्या मैं एक प्रश्न करूं, उसका उत्तर दे सकती हो? क्यों नहीं? सुनो बेटी, बोलो। अरे का बरसा थोड़ी भई के कहूं, अरे का बरसा थोड़ी भई के कहूं, अरे सही खेत पंडर कहा भगवान। ऐसे ही भक्तों, बाबा नारद ने ये शब्द कहे सुनीति से। रानी सुनीति कहने लगी, बाबा तुमने प्रश्न तो बड़ा मर्ममय किया है। क्या बोली है रानी? अरे ना बरसा थोड़ी भई ना कहूं किसान, अरे खेत बीज जोड़े नहीं सुनियो संत सुजान। देव ऋषि नारद कहने लगे, बेटी का बरसा थोड़ी भई के कहूं किसान, सही खेत बंजर पड़ो तूने कहा रची भगवान। सुनीति कहने लगी, बाबा तुमने प्रश्न तो बड़ा मर्ममय किया, क्या मैं उत्तर दूं? तो आज सुनीति कहने लगी, बाबा ना बरसा थोड़ी भई ना कहूं गयो किसान, खेत बीज जोड़े नहीं सुनियो संत सुजान। महाराज न मुझे पिया का प्यार कब मिला, न मेरे प्रीतम कहीं मुझे छोड़ करके गए हैं। मैं इतनी बड़ी अभाग्नी हूं जो मेरे गर्भ से पुत्र ने जन्म नहीं लिया, इसीलिए हम इस कुआं में गिरने के लिए आई हैं। बेटी मेरी एक बात मानो। क्या? आप घर लौट जाओ। हाँ। और मैं ये दावे के साथ कहता हूं कि तुम्हारे एक पुत्र पैदा होगा। बाबा आज तक तो हम एक ही बात जानती थी कि जो ग्रस्त लोग होते वो झूठ बोला करते हैं। आज मुझे पता चला कि जे रंगे भाई तो डबल झूठा। बेटी हाँ, हम पे शंका कर रही हो, ये हमारा धर्म है, इसीलिए आपको बताया है हमने। और फिर मरने की इच्छा है, अगर तेरे पुत्र ना हो तो ना जो कुआं चलोगे ना तू गुम चली गई। आज बाबा नारद कहने लगे, बेटी शायद तुम्हें मेरी बातों पर यकीन नहीं हो रहा। शास्त्रों में एक बात लिखी है, बोले हैं बाबा नारद, अरे मोरा बचन चाहे पड़ जाए फीका, अरे मोरा बचन चाहे पड़ जाए फीका, संत बचन बोले हैं ब्रह्मपुत्र नारद,